गौर से सुनो, तभी हंसी आएगी। सच बता रहा हूँ। एक पाकिस्तानी लड़के ने भारत के स्कूल में एडमिशन लिया और पहले दिन टीचर ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? लड़का ने बताया, अमन। टीचर ने कहा, अब तुम भारत में हो, इसीलिए आज से हम तुम्हारा नाम रमेश रखते हैं। और फिर लड़का घर पहुंचा। माँ ने पूछा, पहला दिन कैसा रहा? अमन लड़के ने कहा, अब मैं भारतीय हूँ और आगे से मुझे रमेश कहकर पुकारना। मम्मी पापा ने उसकी यह बात सुनकर उसकी जम की धुलाई कर दी, शरीर पर चोट के निशान लिए। अगले दिन वह स्कूल पहुंचा और टीचर ने पूछा, क्या हुआ रमेश? फिर रमेश ने जो कहा, उसे सुनकर तो आप भी अपने हंसी को रोक नहीं पाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेंगे अगर आपने अगले 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब